उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए बहुत इजी रेसिपी लेकर आई हूँ जिसका नाम है चिकन एंड वेजिटेबल नगेट्स। ये आप घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही सिंपल और बहुत ही इजी रेसिपी है। सबसे पहले हमने शिमला मिर्च और गाजर को बॉईल कर लेना है। उसके बाद हमने आलू और चिकन को एक साथ ही बॉईल करना है। फिर उसके बाद जितनी भी हमारे पास चीज़ें हैं, चिकन, शिमला मिर्च, कैरेट, आलू, गार्लिक पेस्ट है 1 चम्मच, जिंजर पेस्ट है वो भी 1 टेबल स्पून है, उन सबको हमने मिक्स कर लेना है। आपने साल्ट एज अ टेस्ट, ब्लैक पेपर 2 टेबल स्पून, रेड चिली 2 टेबल स्पून, धनिया 1 टेबल स्पून ऐड कर देना है और फिर इस मिक्सचर को अच्छे से मिक्स करना है। इतना मिक्स करना है कि वो सब चीज़ें, वेजिटेबल्स, चिकन सारे मिक्स हो जाएं। और फिर अपने सोया सॉस 1 चम्मच और विनेगर भी 1 टेबल स्पून आपने ऐड करना है और उसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। फिर उसको